कब गिर गए थे आप? एक चोट आया था, लग रहा है मैडम? अच्छा लग रहा है। कब गिर गए थे आप? 15 दिन आ गया। ओके, तो उस टाइम पे जो पेन हो रहा था एंड आपने डॉक्टर दिखाया, उसके बाद अभी भी सेम पेन हो रहा है और पेन थोड़ा कम हुआ है नहीं, मेडिसिन पेन लेने के बाद? थोड़ा कम हुआ है। पेन थोड़ा कम हो गया, राइट? ऑल राइट, लेट्स सी। उन्होंने एक्सरे किए थे, तो हम एक्सरे का प्लेट देख लेते हैं। सो उनका बैक में एक चोट आया था एंड दिस इज सर एक्सरे। हम देख सकते हैं ये थोरैसिक स्पाइन एंड लंबर स्पाइन है। यहाँ पे थोड़ा उनका टेढ़ा हो गया हड्डी। सो लेट्स स्टार्ट द ट्रीटमेंट। हम देख लेते हैं कि कितना सीधा कर पा रहे हैं। रिलैक्स रखिए। ऐसे उठाने में कोई पेन है? नहीं ना? परफेक्ट। ये करने से नहीं। नो पेन। वेरी गुड। इसे मोड़िए। ऐसे करने से पेन है। कहाँ पे पेन है दिखाइए। यहाँ पर पेन हो रहा है। नी में पेन हो रहा है। सीधा कीजिए लेग। इस लेग को मोड़िए। ऐसे करने से नहीं। नो पेन, राइट? नहीं। ओके, रिलैक्स रखिए बॉडी। ये करने से पेन हो रहा है? नहीं। कोई पेन नहीं। सीधा कीजिए लेग। इसे मोड़िए। ऐसे करने से नहीं। कोई पेन नहीं ना? वेरी गुड। अब एक बार उल्टा लेट जाइए, नी को सीधा रखे। हाँ, पेन हो रहा है मैडम? कहाँ पे पेन हो रहा है? यहाँ पर। ऑल राइट, छोड़िए। यहाँ पर। इसे उठाइए। कोई पेन हो रहा है? नहीं। नहीं हो रहा है, छोड़िए। मैडम यहाँ पे पेन है? नहीं। ये जो हम प्रेशर दे रहे हैं? नहीं। नहीं है। ये साइड में? नहीं, पेन यहाँ पर हो रहा है। ओके, हाथ हटाइए आप। ये जगह पे पेन हो रहा है ना? हाँ हाँ ऑल राइट। हाँ। ये थोड़ा। सब पेनफुल है, राइट? थोड़ा सा। थोड़ा सा पेनफुल है। और पेन है? नहीं, अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है। बॉडी ढीला छोड़िए मैडम। ऑल राइट। ये सब पेनफुल अभी लग रहा है? नहीं, थोड़ा सा। थोड़ा सा, राइट? हम्म। पूरा बॉडी रिलैक्स रखिए। कोई ब्रीदिंग डिफिकल्टी तो नहीं है? नहीं। सांस लेते रहिए। बॉडी लूज छोड़िए। एकदम लूज रखिए बॉडी। रिलैक्स। बड़ा सांस लीजिए। और एक बार। ओके, इस लेग को छोड़िए ऐसे। इसे ढीला रखिए। पूरा बॉडी लूज रखिए। वेरी गुड। पेन हुआ? नहीं। घूम जाइए अपोजिट में। बॉडी ढीला छोड़िए। सांस लेते रहिए। बॉडी रिलैक्स रखिए। एकदम ढीला। परफेक्ट। बॉडी रिलैक्स रखिए। एकदम ढीला छोड़िए। हाथ ऐसे रखिए आप। बॉडी को ढीला। ऐसे रिलैक्स रखिए आप। गुड। पेन हुआ? नहीं। एकदम लूज रखिए बॉडी। ढीला। वेरी गुड। एकदम ढीला छोड़िए। पूरा लूज। लूज रखिए। और एक बार ढीला रखिए। छोड़ के रखिए पूरा। वेरी गुड। दोनों हाथ आप ऐसे रखिए। सांस लेते रहिए। फिर छोड़िए। और एक बार छोड़िए। सीधा कीजिए। ऐसे रखिए। थोड़ा सा प्रेशर लगाइए। छोड़िए। होल्ड कराइए प्रेशर को थोड़ा। छोड़िए। और एक बार छोड़िए। थोड़ा सा प्रेस कीजिए नी को मेरा हाथ का अगेंस्ट में। हाँ, छोड़िए। फिर छोड़िए। फिर छोड़िए। और एक बार छोड़िए। छोड़िए। फिर छोड़िए। पूरा नी को रिलैक्स रखिए। और एक बार। वेरी गुड। छोड़िए, ढीला रखिए। ओके, परफेक्ट। ये लेग को मोड़िए मैडम।
बॉडी रिलैक्स रखिए, सांस लेते रहिए। हाँ, टमी को ढीला छोड़िए, सांस लेते रहिए। इधर थोड़ा पेन है, रिलैक्स रखिए, सांस लेते रहिए। थोड़ा सा और एक बार, टमी को ढीला छोड़िए। सो अभी कैसा लग रहा है मैडम? अच्छा लग रहा है। पहले से पेन अभी कम लग रहा है, कम हो रहा है। बॉडी रिलैक्स लग रहा है, खुद को थोड़ा सीधा लग रहा है। ऑल राइट। एंड ये जो आपका ग्रोइन एरिया में जो पेन हो रहा था यहाँ पे, वो पेन अभी कैसा लग रहा है? थोड़ा फ्री है। सीधा लेग उठाइए, ऐसे बैठ के। कोई इशू तो नहीं हो रहा है? नहीं नी में जो पेन आ रहा था वो अभी आ रहा है? नहीं नहीं आ रहा है अभी, रिलैक्स लग रहा है, राइट? ऑल राइट, थैंक यू फॉर वॉचिंग।